नमस्कार मैं विश्व सिंह एमबीएम टीवी तरफ तो हाबिर समस्या जनरी आज का मुख्य पो मणिपुर चीफ मिनिस्टर श्री एनबीरन सिंह गिरोक आज कासार लखीपुर बीनाकांदी ताया बीजेपी कैंडिडेट श्री कौशिक राय गिरोक वोट खम कर दिल 2021 आसाम एसेंबली इलेक्शन नर्मा 126 गो मेंबर आसी आसाम लेजिस्लेटिव एसेंबली गर्मा 946 गो कैंडिडेट उबा देसी पैलाकार फैशन कैम्पेन हानर समय आज सेंटाकार छयटात लमनी हल आसाम चीफ मिनिस्टर सर्बानंद सोनोवाल गिरोक आज तार कन्स्टिटुएंसि माजुलीर मा इलेक्शन कैम्पेन कर दिल उत्साहित गए यह काम सम्भव केवल মাজুলীবাসী রাইজর সহযোগিতার বাবে আজি আপনার সহযোগিতাত 540 কিলোমিটার দৈর্ঘ্যর পকী রাস্তা নির্মাণ হল আপনার সহযোগিতাত 70 খন দলং নতুনকে নির্মাণ হল আর আগন্তক দিনত আর 200 কিলোমিটার রাস্তা এই মাজুলীর বুকুত নির্মাণের বাবে সকল প্রস্তুতি সম্ভব সম্পূর্ণ হয়েছে আর এই মাজুলীর বুকুত থাকা আর 30 খন দলং নির্মাণের কামর বাবেও যেখানে আনুষ্ঠানিক প্রস্তুতি সেইখানে সম্পূর্ণ হয়েছে গতি পরম সদা রাইজ আজি তারিখ মোর ভাল লাগিছে এই মাজুলীর বুকুতে অসমৰ প্রথমখন সাংস্কৃতিক বিশ্ববিদ্যালয় প্রতিষ্ঠা হয়েছে গুরুজনার নামেরে এই বিশ্ববিদ্যালয় প্রতিষ্ঠা করা হয়েছে ইতিমধ্যে ইয়ার পাঠ্যক্রম আরম্ভ হয়েছে আর বিশ্ববিদ্যালয়ের চৌহদ সকলবিলাক আনুষ্ঠানিক অনুমোদন জনোৱা হৈছে আৰু ইয়াৰ নিৰ্মাণ কাৰ্য শীঘ্ৰে আৰম্ভ হ'ব প্ৰম সদা ৰাইজ আজি মাজুলী ৰাইজৰ বহুদিনীয়া এটি আশা পূৰণ হোৱাৰ পথত যোৰহাট মাজুলী জিলা দুইখন জিলাৰ সংযোগী আজি দলঙৰ কাম শুভাৰম্ভ হ'ল আজি মাজুলীক জিলা হিচাপে ঘোষণা কৰাৰ পাছত মাজুলী ৰাইজে বহুখিনি আজি সুবিধা পাবলৈ সক্ষম হৈছে কাৰণ পূৰ্বতেই মাজুলীৰ পৰা যোৰহাটলৈ যাওঁতে ব্ৰহ্মপুত্ৰ পাৰ হৈ অহা যোৱা থকা ইত্যাদি যথেষ্ট ৰাইজৰ বাৰ মিনিষ্টাৰ ডাক্তৰ হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মা গিৰক ৰাজ্যবৰ বিভিন্ন জাগাই দিয়া বিজেপিৰ বৰ্ড খম কৰি দিল নৰেন্দ্ৰ মোদী নৰেন্দ্ৰ মোদী বলিন চেতিয়া বলিন চেতিয়া বহুত বহুত ধন্যবাদ রাইজ আমার মাজত যুধিষ্ঠিৰ গগৈ ললিত মৰাণ আমার পুলক চেতিয়াকে আদি করে বাইদেউকে আদি করে আমার মঞ্চত ভারতীয় জনতা পার্টির জ্যেষ্ঠ কার্যকর্তা সকল উপস্থিত আছে আই মাতৃ দেউতা আপনালোক ইয়াত উপস্থিত আছে সকলকে মই মোৰ ধন্যবাদ আৰু কৃতজ্ঞতা জনাইছো আজি আমাৰ নিৰ্বাচনী প্ৰচাৰৰ শেষ দিন সেইবাবে ৰাতিপুৱাই আপোনালোকক দেখা পালোঁ মোৰে মনটো ভাল লাগিছে ইমান মানুহ আপোনালোক আহিছে আপোনালোকক মই ধন্যবাদ আৰু নমস্কাৰ জনাইছো কেইটামান কথা মই ক'ম বহুত দীঘলীয়াকৈ আজি আপোনালোকৰ আগত কথা কোৱাৰ প্ৰয়োজনীয়তাও নাই কাৰণ যোৱা এমাহ ধৰি আপোনালোকে নিৰ্বাচনত ঘূৰিছে টিভি চাইছে মানুহৰ কথা শুনিছে গোটেই কথাবিলাক আপোনালোকে দেখা পাইছে আজি যদি যোৱাকালি মই ৰাতি নাহৰকটীয়াত আছিলোঁ আগদিনাখন শিৱসাগৰ লক্ষীমপুৰ বিজেপিৰ সপক্ষে যি ধৰণে মানুহ ওলাই আহিছে ৰাইজে বিজেপিক ইমান আশীৰ্বাদ দিছে যে এইবাৰ অসমত আকৌ এবাৰ যে বিজেপি চৰকাৰ হ'ব তাত আমাৰ কাৰো সন্দেহ নাই কোনেও আৰু সন্দেহ কৰাৰ প্ৰশ্ন নাই মই যোৱা একমাহ ধৰি টিভিত চালো ছ'চিয়েল মিডিয়াত চালো কংগ্ৰেছ দলৰ ক'তো ভাল মিটিং এখনো মই দেখা নাপালো কিন্তু নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ পৰা অমিত শ্বাহলৈকে আৰু মোৰ দৰে সৰু মানুহলৈকে ৰাইজ আমাৰ মিটিংবিলাকত ইমান আহিছে ইমান আশীৰ্বাদ দিছে কৈ লাভ নাই ইমান মানুহে আশীৰ্বাদ দিছে
মই তো নিশ্চিত যে সচিন টেন্ডুলকারে অকল সেঞ্চুরি নামারে এবাৰ বিজেপিও সেঞ্চুরি মারি দিব ঠিক আছে রাইট কেটামান কথা আপোনালোকক কব খুজিছো কংগ্রেসক কোনোবাই ভোট দিব পারে কিন্তু কংগ্রেসক ভোট দিলে কি পাব খুটা লুঙি কম্বল আঠুয়া ইমানে আৰু পাঁচ বছৰ মিটিঙে মিটিঙে দৌড়ি থাকিব লাগিব আত্মসহায়ক গ্রুপবিলাকক পাঁচ হাজার টাকা দিব পাঁচ হাজার মানে দহগৰাকী মহিলা দি হরণ করলে পাঁচশ টাকা আৰু পাঁচশ টাকা বছরে পরে এশ টাকা আৰু মাহত হৈ গৈ ন টাকা আপনি ঘুরি থাকক কংগ্রেসৰ পিছে পিছে কংগ্রেসৰ সরকারখন হল ধুতি লুঙি কম্বল খুটা আৰু লুঙিলৈকে বৰমটো অলপ বেছি ঠিক আছে গতিকে আপোনালোকে চিন্তা কৰিব ইউনিয়ন হোম মিনিষ্টাৰ শ্ৰী অমিত শাহ হাগিৰক ৱেষ্ট বেংগলৰ বাকমুন্দি গোপীবল্লভপুৰ বাৰ তামলুক লামহানৰ মাগিয়া ইলেকশ্যন কেম্পেইন কৰি দিলো আদিবাসী মাতা বহন কো বাস মে ট্ৰেইন মে টিকট নহীঁ লেনা পড়েগা ফ্ৰী অফ কষ্ট আপকী জৰ্ণী আপকী বচ্চিয়াঁ হে ছোটি ছোটি বালিকাঁ হে উসকো শালা সে লেকর কলেজ তক इंजीनियर बनना है डॉक्टर बनना है फीस भरना पड़ता है ना भाई फीस देना पड़ता है ना माता बताओ देना पड़ता है ना आप मोदी जी की सरकार बना दो सारी आदिवासी बच्चियों के फीस को डॉक्टर बने इंजीनियर बने वैज्ञानिक बने हम माफ कर कर सबको मुफ्त में शिक्षा देने वाले हैं आप जंगल में से বিজেপি পার্টিয়ানৰ স্পোক পার্সন শ্রী সম্বিত পাত্র গিরকে মুঙিদাহের ওয়েস্ট বেঙ্গলর ইলেকশন সম্বন্ধে পেসমিটা আনকরিয়া এসাদে ফোন করে দিল যে হামারি সরকার ইহা সে জোড় কে দে বঞ্চিত রাখা গয়া থা কিসানো কো ইতনে বচ্চো তক আপনে অধিকার সে টিএমসি কে শাসন কাল বন্ধুগণ ঠিক উসি প্রকার বঙ্গাল ই তো দুধ দহি কা রাজ্য হে মিষ্টি দই কে বিনা বঙ্গাল কা ভোজন কমপ্লিট নহীঁ হো সকতা পূর্ণ নহীঁ হো সকতা मैं तो खुद उड़ीसा का और बंगाल का ये जो कल्चर है जो खान पान है हमारा खान पान किस प्रकार ये मिष्टी दोई को आगे बढ़ाया जा सके किस प्रकार दूध के उत्पादन को आगे बढ़ाया जा सके इस वाइट रिवोल्यूशन के लिए 1000 करोड़ रुपए का प्रावधान संकल्प पत्र में किया गया है इबार स्वस्थ हो इबार बीजेपी देखिए बंधुगण विगत 10 वर्ष से ही क्यों मैं तो कहूंगा ये बंगाल जैसे महान राज्य का दुर्भाग्य है कि जब से भारत आजाद हुआ कुछ ऐसी सत्ताधीन पार्टी मुंगेदोई तो वेस्ट बेंगलोर असेंबली इलेक्शन अनोर संबंधे राज्य अनोर प्रजर मतमत खानी हुने दिख गरीब इंसान नहीं दिखता जिसका वोट से आज हो तुम पीएम बने हो पहले उनको नहीं देखोगे वो तो कह रहे हैं सरकार आएगी तो केंद्र की योजनाएं आएंगी अब भला हो जाएगा सरकार और कितना आएगी दिल्ली में तो बैठी हुई है बैठे बैठे नहीं कर सकते थे क्या पूरा इंडिया के लिए बंगाल में आएंगे तभी यहाँ पे उन्नयन होगा दिल्ली में बैठ के नहीं कर सकते थे भीड़ तो पूरी आ रही है मोदी जी की रैली में वो तो अगर उतना भीड़ होता तो ड्रोन कैमरा से पूरा खाली मट ही दिखाता मोदी जी को नहीं दिखाता मट तो दिखा नहीं रहा खाली मोदी जी 2 घंटा भाषण दे दिया लेकिन भाषण में एक बात भी गरीबी के लेकर कुछ नहीं बोले है 1000 रुपया गैस हो गया उसको लेकर कुछ नहीं बोले है पेट्रोल डीजल का दाम बढ़ा उसको लेकर कुछ नहीं बोले है 10 साल सही रहा और ममता बनर्जी फिर आएंगे क्या या फिर मेरे हिसाब से 10 साल अच्छा ही रहा उन्नति हुआ पहले के सरकार के मुकाबले और उम्मीद है कि आगे भी अच्छा ही काम होगा कहा जाता है कि यहाँ पे हिंदू खुलकर बोल नहीं सकते हैं जय श्री राम का नारा नहीं लगा सकते हैं नहीं यहाँ पे ऐसा कोई बात नहीं है सभी कोई एक साथी है हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हम लोग सब साथी हैं मोदी लहर के सामने टिकेंगी ममता ममता टिकेगा मोदी नहीं टिकेगा ममता के सामने ममता ठीक काम कर रही मोदी तो कह रहे सोना बनाएंगे बंगाल को मोदी सोना बना के मोदी खुद खाएगा कई दिन बाद किसान भी लात मारेगा मोदी को किसान इतना आक्रोश है एकदम क्रोश है महंगाई भी कहीं ना कहीं समस्या है तो गैस दिया गैस देकर क्या किया घर घर से सब गैस सिलेंडर बिकने पड़ रहा घर घर से 885 रुपया गैस घर मर के देखिए क्या लगता है किसकी सरकार टीएमसी का टीएमसी ममता बनर्जी काम से संतुष्ट है काम मैंने टॉयलेट बन गया लाल पाड़ी राज में बना नहीं और टॉयलेट बन गया रास्ता बन गया कहाँ पर बैठने का आपका क्या स्टेशन बन गया मोदी जी तो कह रहे हैं कि सोना सोना बंगला बना देंगे यहाँ मोदी
खाली नाम का मोदी है, नाम के मोदी है। क्या कहेंगे मोदी जी पे भरोसा क्यों नहीं, कहते हैं कि सोनार बंगला बना देंगे। नहीं नहीं, अगर भरोसा करेंगे तो भाई पहले यूपी बिहार को सोना का बिहार बनाए, यूपी को भी सोनार का बनाए। आज तक तो कोई गवर्नमेंट किराए पे नहीं लगाया, जितना भी गवर्नमेंट है मनमोहन सिंह जी से लेके जितना भी है प्राइम मिनिस्टर था तो वो लोग बनाते गया। गवर्नमेंट को जितना डेवलपमेंट करेंगे उसका अर्निंग गवर्नमेंट का बढ़ेगा तो देश का मैंने इंफ्रास्ट्रक्चर स्ट्रांग होगा। ये जानना चाहेंगे जिस तरीके से पैकेज देने की बात कही जा रही है बंगाल को, भरोसा लगता है या जुमला लगता है आपको? मोदी जी देखिए बहुत सारा भरोसा दिलाए हैं, बहुत सारा भरोसा उनका टूट गया, 15 लाख भी मिलने वाला था जो नहीं मिला। अच्छा, अभी देखिए क्या क्या मोदी जी करेंगे और क्या क्या हम लोग को मिलता है। तो कह रहा सोना बना देंगे बंगाल को, कुछ नहीं बना पाएंगे सब वही बोलते हैं। अच्छा, लेकिन ममता जी तो उतना काम करके दिखाए हैं। अच्छा, तो जरूर आएंगे। वो कह रहे मोदी लहर में ममता उड़ जाएंगी। नहीं नहीं, ये गलत बात है, मोदी उड़ जाएगी ममता फिर से रहेगी। अच्छा, मोदी लहर में ममता उड़ जाएंगी क्या? नहीं नहीं, खत्म हो जाएगा, क्योंकि देखिए माँ दुर्गा के सामने कभी कोई टीका नहीं है। क्या कहते हैं ममता? ममता बहुत अच्छा काम किया है। अच्छा काम किया, वो तो कह रहे हैं कि मुसलमानों का काम करते हैं। ना, ममता जो है कि हिंदू मुसलमान का भेदभाव नहीं रखता, भेदभाव नहीं करती है। नेता कोई भी हो सबको लेके चलने पड़ता है, ये हिंदू मुस्लिम कोई नहीं, सब भाई है। कोबरा की एंट्री हो गई है मिथुन चक्रवर्ती, क्या लगता है बंगाली उस पर भरोसा करेंगे? अगर नाचने कूदने वाले जो पैसे लेके नाचते कूदते हैं जैसे स्मृति ईरानी, सन्नी देओल, आपके जो मिथुन चक्रवर्ती, अगर नाचने कूदने वालों को अगर वोट दोगे तो पेट की रोटी नहीं मिलेगी, बच्चों को रोजगार नहीं मिलेंगे। देश बेच रहा है नरेंद्र मोदी, ये कहता था मैं गरीब हूँ, मैं चाय बेचता था, ममता दीदी मेरी हवाई चप्पल में रहती है, 500 रुपए की धोती पहनती है, लेकिन प्रचार नहीं करती कि मैं गरीब हूँ, जनता की सेवा करती है ममता दीदी। आज पूरे बंगाल की बेटियों की लड़ाई है उन गुंडों से जो बेटियों के बलात्कार करते हैं और जो आतंकवादी घटनाओं को अंजाम देते हैं। आज बंगाल में मैंने देखा बेटियों की क्या आजादी है, यहाँ पे रात में घूमने में कोई महिला नहीं डरती, कोई भी आ जाए, राष्ट्रीय चैनल के जो प्रवक्ता जितने टीवी पे भोंकते हैं हिंदुत्व हिंदुत्व, आके रात में देखो यहाँ महिला कितनी सुरक्षित है। बेटियों को समझना होगा, लव जिहाद जैसे कानून बना के इन्हें हमारी बेटियों की आजादी छीन रखी है, जहां जहां भाजपा की सरकार है। जे एन का बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, याद रखना मेरे देश की बेटियों, बंगाल की बेटियों, आज ममता बनर्जी की लड़ाई नहीं है, पूरे बंगाल की माताओं बहनों की लड़ाई है, पूरे देश की। हमारी किसान माताएं बहने महिला दिवस पर टिकरी बॉर्डर पर किस प्रकार से एकत्र होकर आप लोगों को ये संदेश दे रही हैं कि महिला शक्ति को अपने मान सम्मान के लिए लड़ना पड़ेगा। आज पूरे भारत में इकलौती नेता ममता बनर्जी ऐसी नेता है जो भारत विरोधियों के खिलाफ लड़ रही है। आज पूरे देश को ममता बनर्जी के साथ खड़े हो जाना चाहिए, अगर अपनी आजादी अपने लोकतांत्रिक अधिकार आपको सुरक्षित रखने हैं। और ये आए थे कसम है इस मिट्टी की, देश झुकने नहीं दूंगा, कसम है इस मिट्टी की, देश बिकने नहीं दूंगा। चाइना ने कब्जा कर लिया, खुद देश बेच रहा है अंबानी और अडानी के हाथों, रोटी की लड़ाई लड़ी जा रही है, याद रखना किसान गाजीपुर बॉर्डर पर बैठा है। और आज ममता बनर्जी को किस प्रकार से टारगेट किया जा रहा है, ये देश की बेटियों तुम्हें टारगेट किया जा रहा है। जब तक अपनी इज्जत के लिए अपने मान सम्मान स्वाभिमान के लिए महिला खुद नहीं लड़ेगी तो कैसे महिला बचेगी? देश की चिंता करते हैं मोदी जी तो बुराई क्या है? देश का कहाँ चिंता कर रहा है मोदी जी। अच्छा। अपने पॉकेट का चिंता कर रहा है, बार बार में घूम। आसाम राज्यर दलहानर नेता अखिल गगৈ গিৰকৰ সাপোর্টে আজি শিবসাগরে ডাঙর রেলি আহ্বান করানি হল। আখিল গিৰক জেলগড় ভিতরে থাইয়া বটে উবাসে গো। আসাম গণ পরিষদ পার্টি হানোর ইলেকশন ম্যানিফেস্টো হান গেলগাকালি ফোন করানি হল। লক্ষীপুর কেন্দ্রর নির্দলীয় প্রার্থী শ্রী থৈবাসিংহা গিৰকৰ হোম পোলিং স্টেশন শ্রী বর্মা বিজেপি কেন্ডিডেট কৌশিক রায়ের ভোট খং করা আহাসি মানুরে সমানি নাদানি হল। हाब्य हो गया चक्सलिया था, नमस्कार।